अरे मम्मी मम्मी ये देखो मैंने कितने सारे केकड़े पकड़ लिया। आज तो हम लोग केकड़े की सब्जी खाएंगे। जल्दी आओ ना मम्मी वरना ये भाग जाएगा। अरे चुटकी, मैंने तुझे स्कूल जाने को बोला था और तू केकड़ा पकड़ने गया। रुक जा, अभी मजा चखाता हूँ। अरे मम्मी छोड़ दो, लग रहा है। बेटा तुमको कितने बार बोला था तालाब में मत जाया कर, वहाँ सांप बिच्छू भी रहते हैं। चल मेरी प्यारी परी अच्छी बच्ची की तरह ये कपड़ा पहन ले और स्कूल चला जा। मम्मी मुझे थोड़ा पैसे चाहिए, स्कूल में आते वक्त मुझे बहुत भूख लगती है। अच्छा मेरी प्यारी परी अभी देता हूँ, ये ले 5 रुपया, पूरा 5 दिन चलाना। अरे मम्मी अच्छा मजाक कर लेते हो, चलता हूँ। दुकान का सामान अगर काफी पुराना हो जाए तो उसे खुद ही खा लेना चाहिए, वरना भारी लॉस हो जाता है। अरे दीदी क्या खा रहे हो? जल्दी से वीडियो को लाइक करने के लिए दोस्तों को बोल दो, टाइम नहीं है। अरे हाँ, ये तो मैं भूल ही गया। दोस्तों वीडियो को लाइक कर देना।